ये है हमारी तेज रफ्तार दुनिया। चौड़ी सड़कें, लंबे एक्सप्रेसवे, लेकिन चारों ओर सन्नाटा। और अब इसे देखिए, एक साधारण सी सड़क जिसके दोनों तरफ पेड़ खड़े हैं। ये हरियाली, ये ठंडी हवा, यही जिंदगी है। विकास करने की रेस में कहीं हम अपना भविष्य तो नहीं बिगाड़ रहे। विकास जरूरी है, लेकिन अगर उसकी कीमत पेड़ों की कटाई से है तो हम मंजिल तो पा लेंगे, पर प्रकृति को खो देंगे। सड़कें बनाइए, मगर पेड़ बचाइए, क्योंकि रफ्तार से ज्यादा सांसें जरूरी है।